धड़ाम, क्या हुआ? शायद कोई खतरा है। डरो मत, मैं हूँ। भागो, जंगल में राक्षस आ गया। मैं पेड़ पर चढ़ता हूँ देखने के लिए। वाह, यहाँ से सब कुछ दिखता है। डरो मत, मेरे साथ आओ। दोस्तों, अब वो पल आ गया है। हाँ, सच बताओ, हम सब सुन रहे हैं। और फिर सच सामने आया है। वह सिर्फ तेज हवा से गिरा हुआ पेड़ था। अफवाह से नहीं, सच्चाई से फैसला करो। फिर भी किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।